Question is, highlight the contribution of Sir Syed Ahmed Khan in spread of education and awakening the Muslims, awakening of Muslims. Okay, so answer is Aligarh Muslim University grew out of the effort of Sir Syed Ahmed Khan, who felt that it was important for Muslims to receive modern education. Now अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी किसके एफर्ट से बनाई गई थी? इट वॉज ग्रीव्ड आउट ऑफ द एफर्ट्स ऑफ सर सैयद अहमद खान एंड उन्हें ये फील हुआ, ही फेल्ट दैट इट इज इम्पोर्टेंट फॉर मुस्लिम टू रिसीव मॉडर्न एजुकेशन. He was instrumental in preparing the roadmap for formation of Muslim University. Now he did various efforts ताकि Muslim University का formation हो सके. In 1875, he founded the Muhammadan Anglo-Oriental College in Aligarh, and he finally founded a college which is in Aligarh in the year 1875. A school for girl was established in 1907 or 1907, और एक school भी उन्होंने establish किया girls के लिए 1907 में. In 1927, a school for blind was established. और 1927 में एक स्कूल को स्टैब्लिश किया गया ब्लाइंड्स के लिए, स्पेशली ब्लाइंड्स के लिए स्कूल बनाया गया. एंड इन द फॉलोइंग ईयर मेडिकल स्कूल वाज अटैच्ड टू द यूनिवर्सिटी. और फिर सिमिलर इस मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक मेडिकल कॉलेज भी सेटअप किया गया, उसे अटैच किया गया. ठीक है, तो लेट अस रीड इट आउट. The Aligarh Muslim University grew out of the effort of Sir Syed Ahmed Khan, who felt that it was important for Muslims to receive modern education. He was instrumental in preparing the roadmap for the formation of Muslim University. In 1875, he founded Muhammadan Anglo-Oriental College in Aligarh. A school for girls was established in 1907. In 1927, a school for blind was established. In the following year, a medical school attached to the university. Right? So, ये question आपको समझ में आया? इस question का answer आपको समझ में आया? बहुत easy है. Okay. Next question is, discuss the Angelist and Orientalist controversy. हमें क्या डिस्कस करना है? एंजेलिसिस्ट और ओरिएंटलिस्ट की कंट्रोवर्सी हमें डिस्कस करनी है और इसे कैसे रिसॉल्व किया गया. The Orientalist wanted to promote Indian education through medium of classical language such as Sanskrit, Arabic and Farsi or Persian. Okay, so Orientalist basically कौन थे? वो person जो क्या चाहते थे कि Indian education को इनके ही medium जो classical language है उसी में education को promote किया जाए. Indian education को उन्हीं की language में, classical language में promote किया जाए. अब classical language कौन सी? Sanskrit, Arabic and Persian या फारसी, right? Whereas Angelicist supported the promotion of Western learning through the medium of English language. और जो Angelicist थे, उन्होंने क्या? They wanted to support or they are supporting the Western learning through the medium of English. वो चाहते थे कि Indian education जो है, उसे promote किया जाए, but in English language. The Angelicist and Orientalist controversy was put to an end in 1835. और इस controversy को end पर लाया गया, या इसका जो result है वो 1835 में आ गया था. When Lord Macaulay's minute state
that the limited government resources were to be devoted to teaching Western science and literature through the medium of English language alone. और उसमें उन्होंने लॉर्ड मैकिनलीज ने लिमिटेड रिसोर्सेज के कारण उन्होंने क्या कहा कि हम वेस्टर्न साइंस और लिटरेचर की टीचिंग देंगे और वो किसके थ्रू होगी, इंग्लिश मीडियम के थ्रू होगी, सिर्फ इंग्लिश मीडियम के थ्रू होगी, राइट. सो दिस वॉज द कॉन्ट्रोवर्सी बिटवीन एंजेलिसिस्ट एंड ओरिएंटलिस्ट. सो लेट अस रीड दिस आंसर. द ओरिएंटलिस्ट वॉन्टेड टू प्रमोट इंडियन एजुकेशन थ्रू द मीडियम ऑफ क्लासिकल लैंग्वेजेस such as Sanskrit, Arabic and Persian or Farsi, whereas the Angelicists supported the promotion of Western learning through the medium of English language, the Angelicist Orientalist controversy was put to an end in 1835 when Lord Macaulay's mandate stated that the limited government resources were to be devoted to teaching Western science and literature through the medium of English language alone. Right? So, ये आंसर आपको समझ में आया? If it is clear, then please thumbs up. Okay. Next, that is question number 11. What in your views was the merits and demerits of introducing Western education in India? अब जो Western education हम पढ़ रहे हैं, right? आज जो education policies है, ये Western education system है, right? अब हमें इसके merits भी बताने हैं और demerit भी बताने हैं, इसकी विशेषताएं भी बतानी हैं, pros और cons दोनों बताने हैं, right? So introduction of Western education in India was mostly पॉजिटिव स्टेट टूवर्ड्स द डेवलपमेंट. अब वेस्टर्न एजुकेशन का जो इंट्रोडक्शन हुआ इंडिया में वो एक पॉजिटिव स्टेप था डेवलपमेंट की तरफ, राइट. ओके, दिस इज देन इट इंट्रोड्यूस्ड इंग्लिश लैंग्वेज इन इंडिया एंड एक्सपोज्ड इंडियंस टू द वर्ल्ड. अब इसके कारण क्या हुआ, इंग्लिश लैंग्वेज इंडिया में इंट्रोड्यूस हुई और जितने भी इंडियंस हैं वो किसके, वर्ल्ड के सामने एक्सपोज हो गए. एक्सपोज मतलब दे आर ओपन टू द वर्ल्ड, दे कैन कम्युनिकेट टू एनी पर्सन इन द वर्ल्ड. इंग्लिश लैंग्वेज इज अ कॉमन लैंग्वेज एंड सिंस जैसे ही इंडिया में इंग्लिश लैंग्वेज का इंट्रोडक्शन हुआ या वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम अडॉप्ट किया गया, उसके बाद इंडियंस वर एक्सपोज टू द वर्ल्ड. However, in the initial stage of education reform in India, the British neglected education of masses and education of women became because of their political ambitions. Up since ये initial stage की बात हो रही है, तो initial stage पर जो reform हुए थे, जो changes हुए थे, उसमें Britishers ने क्या किया था, जो mass की, mass मतलब bulk लोगों की, ज्यादा number of people की मास एजुकेशन को उन्होंने नेगलेक्ट किया था. उन्होंने, उनका मोटिव क्या था, कुछ लोगों को एजुकेट करना, राइट. सो ब्रिटिशर्स नेगलेक्टेड एजुकेशन ऑफ मासेस और उसके साथ साथ दे नेगलेक्टेड विमेन एजुकेशन. विमेन्स की एजुकेशन उन्होंने अपने पॉलिटिकल एम्बिशन के कारण नेगलेक्ट की थी, जस्ट बिकॉज एट दैट पीरियड या उस टाइम पर विमेन्स वर नॉट दैट स्ट्रॉन्गर पॉलिटिकली और इसीलिए विमेन्स के एजुकेशन को एम्फसाइज नहीं किया गया इन इंडिया. सो दिस क्रिएटेड अ गल्फ बिटवीन एजुकेटेड फ्यू एंड मासेस एंड बिटवीन मैन एंड विमेन. और इसके कारण जो एजुकेटेड फ्यू थे, जो पढ़े लिखे कुछ लोग थे, उनके बीच में और मास नंबर ऑफ लोग जो इलिटरेट थे, उनके बीच में गल्फ क्रिएट हो गया, एक डिफरेंस क्रिएट हो गया. उसके साथ साथ मैन और विमेन के बीच में भी एक डिफरेंस क्रिएट हो गया. जो मैन थे दे वर स्ट्रॉन्ग एंड दे यूज टू गो टू जॉब्स एंड ऑल, बट विमेन वर नेग्लेक्टेड. The changes for the reforms for women were neglected at that period. So, the traditional system of education. So, ये क्या हमने क्या बताए हैं, इसके pros भी बताए हैं और cons भी बताए हैं. हमने इसके जो importance है वो बता दिया कि India
पूरे वर्ल्ड के सामने एक्सपोज हो गया था, या जो इंडियंस हैं वो एक डेवलपमेंट की तरफ मूव स्टेप बैक की स्टेप फॉरवर्ड किया था। फिर इसका जो ड्रॉबैक है, जो इसका डिसएडवांटेज है या डीमेरिट है, वो क्या है कि ब्रिटिशर्स ने जो मास की एजुकेशन है और विमेन्स की जो एजुकेशन है उसे नेग्लेक्ट किया, जिसके कारण एक गल्फ क्रिएट हो गया था, एक डिफरेंसेस क्रिएट हो गए थे मेन और वुमेन में भी, और एजुकेटेड फ्यू और मास में भी। अब ट्रेडिशनल का जो है, ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ एजुकेशन एंड वर्नैक्युलर लैंग्वेजेस आल्सो डिक्लाइन फॉर वांट ऑफ सपोर्ट। अब जो ट्रेडिशनल सिस्टम था एजुकेशन का, ट्रेडिशनल सिस्टम मतलब पाठशाला, देन मदरसास और गुरुकुल, ये जो सिस्टम था जिसके जिसमें पढ़ाई किससे करवाई जाती थी, वेदास से, और जो भी उनकी सेक्रेट टेक्स्ट होती थी उनके बेसिस पर जो एजुकेशन डिलीवर की जाती थी, वो सिस्टम डिक्लाइन हुआ। एंड अंडर द ब्रिटिश रूल देयर वर नो सॉर्ट ऑफ साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन। और ब्रिटिश रूल के अंडर कोई साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन नहीं प्रोवाइड की गई थी, किसी भी तरह की साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन नहीं प्रोवाइड की गई। ऑल दिस पुट टुगेदर क्रिएटेड इशू ऑफ इनइक्वालिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन। अब इनके कारण क्या हुआ, इश्यूज क्रिएट होने लगे, इनइक्वालिटी होने लगी, डिस्क्रिमिनेशन होने लगा, इश्यूज दैट वी आर ट्राइंग टू रिजॉल्व इवन टूडे। और ये ऐसे इश्यूज हैं इनइक्वालिटी और डिस्क्रिमिनेशन, जिसे आज भी हम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट? तो ये है वेस्टर्न एजुकेशन के मेरिट और डीमेरिट्स। समझ में आया? बहुत इजी है, पढ़ने पर ही समझ में आ गए। इफ इट इज क्लियर देन प्लीज थम्स अप। ओके, वेरी गुड। नेक्स्ट द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे। ओके, तो क्वेश्चन 12, वुड्स डिस्पैच इज अ लैंडमार्क इन द हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया। अब वुड डिस्पैच जो है वो हिस्ट्री में या एक लैंडमार्क है इंग्लिश एजुकेशन इंडिया में। जब इंग्लिश एजुकेशन इंडिया में इंट्रोड्यूस की गई थी, तो उसमें सबसे बड़ा लैंडमार्क या सबसे बड़ा नोट जो है वो वुड डिस्पैच है। क्यों, व्हाई डू यू नो व्हाई? तो आंसर फॉर दिस इज, वुड डिस्पैच वाज़ द फर्स्ट कंप्रेहेंसिव प्लान फॉर द स्प्रेड ऑफ एजुकेशन इन इंडिया। अब वुड डिस्पैच का जो एक प्लानिंग थी वो क्या थी, एक कंपेरेंसिव प्लान था, जिसके अंडर उन्होंने सभी को एजुकेशन देने का प्लानिंग की थी। एंड वॉज कंसिडर्ड द मैग्ना कार्टा ऑफ इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया। और उसे क्या माना जाता है, मैग्ना कार्टा ऑफ इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया माना जाता है। इट पुट द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ फॉर एजुकेशन ऑफ मास ऑन गवर्नमेंट। और इसके कारण जो गवर्नमेंट थी उसके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई थी कि उन्हें जितने भी मास नंबर ऑफ पीपल है, नंबर्स ऑफ पीपल, जो भी बचे हुए लोग हैं जिन्हें एजुकेशन नहीं मिली है, उन्हें एजुकेशन प्रोवाइड करवाना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई थी, गवर्नमेंट। ग्रेडेड स्कूल्स वर एस्टैब्लिश्ड, ग्रेड वाले स्कूल बनाए गए, ग्रेडेड जिसमें ग्रेडिंग्स दी जाती है, तो ग्रेडेड स्कूल्स वर एस्टैब्लिश्ड एज ए रिजल्ट ऑफ दिस। English was recommended as a medium of instruction for higher studies. अब English को recommend किया गया कि आपको अगर higher study करनी है तो आपका medium English रहे। Then emphasis was given on education of women and on vocational education. अब emphasis किस पे दिया गया, women's के education पे और vocational, vocational मतलब कि learn through activity, राइट? वोकेशनल प्रैक्टिकल नॉलेज वाला जो कॉन्सेप्ट होता है ना, उस पर एम्फेसाइज किया गया। अ सिस्टम ऑफ ग्रांट डिनाइड वाज रिकमेंडेड फॉर सर्टेन इंस्टीट्यूशन। अब कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशन थे जिन्हें क्या मिलती थी, अ काइंड ऑफ ग्रांट मिलती थी गवर्नमेंट से,
एंड अ नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज फॉर हायर एजुकेशन वर सेट अप इन कलकत्ता बॉम्बे बॉम्बे एंड मद्रास. और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हायर एजुकेशन के लिए सेटअप की गई थी कहाँ पे, कलकत्ता बॉम्बे और मद्रास में. यहां तक आपको समझ में आया? किसी को कोई डाउट? ओके, सो नोबडी इज हैविंग डाउट. ओके, तो यही आपका होमवर्क है, दैट यू हैव टू लर्न चैप्टर नंबर 8 ऑफ योर हिस्ट्री, जिसके क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको समझा चुकी हूं. ठीक है, ओके, दिस इज इट. यही आपका होमवर्क है, चैप्टर नंबर 8 आपको लर्न करना है हिस्ट्री का. अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं. इफ नोबडी इज हैविंग डाउट देन थम्स अप. यस स्वाति, यू आर सेइंग समथिंग. Okay, so nobody's